मौसम बदलने के साथ ही नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले में खिंच कर रहना, बलगम का हो जाना, हल्के बुखार के साथ सर दर्द का होना, ये आम सी बातें हैं। ये सब जानलेवा बीमारियां तो नहीं, हाँ, पर इन बीमारियों का शिकार हो जाने के बाद जान अजाब में जरूर फंस जाती है। इन तमाम मौसमी बीमारियों का डॉक्टरी इलाज फौरी रिलीफ नहीं देता और साथ में कुव्वते मदाफियत को भी कम करता है। इसलिए इन तमाम मौसमी इन्फेक्शंस का देसी और घरेलू तरीके से किया गया इलाज ही बेस्ट रहता है। न सिर्फ देसी इलाज से फौरी रिलीफ मिलती है, बल्कि अगर मौसम बदलने के साथ ही कुछ देसी नुस्खों को इस्तेमाल कर लिया जाए तो ये मौसमी बीमारियां आपको होती ही नहीं। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले सब्सक्राइब के बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाद में जो बेल का आइकॉन आए उसको भी क्लिक कर दें और लाइक का बटन दबाकर अपने प्यार का इजहार करें। नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू बहुत तेजी से एक शख्स से दूसरे शख्स को लगते हैं। अगर घर में किसी एक फर्द को भी ये मौसमी इन्फेक्शंस हो जाएं तो पूरे घर को अपनी लपेट में लेते देर नहीं लगाते। उसके बाद पूरे घर को डॉक्टर्स के क्लिनिक के चक्कर लगाना पड़ते हैं। आज मैं आपको 5 नुस्खा जात देने जा रहा हूँ। इन नुस्खा जात के इस्तेमाल से पहली चीज तो आपको नज़ला, ज़ुकाम वगैरह होगा ही नहीं, और अगर हो गया है तो ये नुस्खा जात इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह फौरी रिलीफ मिलेगी। पहला नुस्खा जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा ये बहुत जबरदस्त नुस्खा है और मेरे घर में ये नुस्खा पूरे साल ही तैयार रहता है। किसी को जरा सा भी नज़ला, ज़ुकाम या फ्लू का मसला होता है, मैं फौरी तौर पर ये नुस्खा निकालता हूँ और उसको इस्तेमाल करवा देता हूँ। 1-2 दफा के इस्तेमाल करने से ही फौरी रिलीफ मिलती है। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको सौंफ, साबुत हल्दी और मलट्ठी की जरूरत पड़ेगी। आपने तीनों चीजों को हम वजन लेना है। उसके बाद आपने तीनों चीजों को पीस कर अच्छी तरह पाउडर बना लेना है। आप इनको ब्लेंडर वगैरह में भी पीस सकते हैं, और अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं है तो आप चट्टू वट्टे या पताल जंतर का इस्तेमाल करते हुए इनको पाउडर बना सकते हैं। आपने पाउडर बनाने के बाद किसी साफ बोतल में इनको डालकर महफूज कर लेना है और दिन में 3 दफा इस नुस्खे का इस्तेमाल करना है। इस नुस्खे का इस्तेमाल आप नीम गर्म पानी के साथ करेंगे, यानी सिर्फ पानी की आपने ठंडा खत्म कर लेनी है। पानी ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नीम गर्म पानी होना चाहिए। और इस नुस्खे की आधी चाय की चमची आपने नीम गर्म पानी के साथ एक दिन में 3 दफा इस्तेमाल करनी है, यानी नाश्ते में, दोपहर के खाने में और रात के खाने से आधा घंटा पहले। इंशाल्लाह इस नुस्खे के एक दिन के इस्तेमाल से ही नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू और दूसरी मौसमी इन्फेक्शंस में बेहतरीन रिलीफ मिलती है। दूसरा नुस्खा जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ ये एक हर्बल टी का नुस्खा है। इस नुस्खे के इस्तेमाल से न सिर्फ नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू और दूसरी मौसमी बीमारियों में फौरी रिलीफ मिलती है, बल्कि अगर आप मौसम चेंज होने के साथ ही इस नुस्खे का इस्तेमाल जारी कर दें तो आपको ये मौसमी बीमारियां होंगी ही नहीं। इसके अलावा इस हर्बल टी के और भी बहुत सारे फवाइद हैं। इस हर्बल टी को बनाने के लिए आपने 1 कप पानी को लेकर उबाल लेना है। जैसे ही पानी उबलने लग जाए इसमें चंद दाने सौंफ और एक छोटा टुकड़ा अदरक का डाल देना है। 1 से 2 उबाले दिलाने हैं। उसके बाद आंच को बंद कर देना है। उसके बाद आपने इस पानी को नीम गर्म होने देना है। जैसे ही पानी नीम गर्म हो जाए इसमें आपने 1 चाय की चमची शहद को भी शामिल कर देना है। आपकी हर्बल टी तैयार है। बेहतरीन रिजल्ट्स के लिए आपने 1 कप हर्बल टी सुबह और 1 कप हर्बल टी शाम को इस्तेमाल करनी है। इस हर्बल टी के और भी बहुत सारे फवाइद हैं। इस हर्बल टी के इस्तेमाल से आप तेजी से वजन कम कर सकते हैं, आपका मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ाती है। इस हर्बल टी के इस्तेमाल से आपकी स्किन अच्छी हो जाती है, स्किन पर मौजूद मुख्तलिफ मसाइल का खात्मा होता है। ये आपके खून को साफ करती है, खून में मौजूद फाजल मादों को और जहरीले मादों को जिस्म से निकाल बाहर करती है, आपके जिस्म में ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करती है, और भी बेशुमार फवाइद हैं। मौसमी बीमारियों से बचाव के लिए जो तीसरा नुस्खा आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ ये भी बहुत जबरदस्त नुस्खा है। ये नुस्खा है लहसुन और अदरक का नुस्खा। इस नुस्खे के इस्तेमाल से न सिर्फ आपको नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू और दूसरी जितनी भी मौसमी इन्फेक्शंस हैं उनसे बचने में मदद मिलती है, बल्कि अगर आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करते रहें, मौसम बदलने के जैसे ही मौसम बदले आप इस नुस्खे का इस्तेमाल शुरू कर दें तो आपको ये मौसमी बीमारियां होंगी ही नहीं। इसके अलावा इस नुस्खे के और भी बहुत सारे फवाइद हैं। इस नुस्खे के इस्तेमाल से जिस्म में मौजूद बादी का खात्मा होता है। इस नुस्खे का इस्तेमाल करने से आपका वजन नहीं बढ़ता, आपके हाजमे का निजाम बहुत बेहतर हो जाता है। आपने क्या करना है, आपने लहसुन लेना है और ब्रीक ब्रीक जो है उसको काट लेना है। इसके बाद आपने अदरक लेना है और अदरक को भी ब्रीक ब्रीक काट लेना है और दोनों चीजों को आपने बराबर बराबर वजन में लेना है।
उसके बाद आपको देसी घी की जरूरत होगी। एक फ्राई पैन ले लें या कोई भी आप बर्तन ले लें, उसमें 1 चम्मच देसी घी डाल लें। जैसे ही घी में हल्का हल्का जो है वो बबल्स बनने लगे, आपने लहसुन अदरक को उसमें शामिल कर देना है और हल्की आंच पर लहसुन अदरक को ब्राउन कर लेना है। जैसे ही लहसुन अदरक ब्राउन हो जाए आपने आंच बंद कर देनी है और इसको आपने दोपहर और रात के खाने के साथ इस्तेमाल करना है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और दूसरी मौसमी बीमारियों से बचाव के लिए जो चौथा नुस्खा आपके साथ शेयर करूंगा वो बहुत सादा लेकिन बहुत ज्यादा इफेक्टिव नुस्खा है। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको 1 गिलास पानी की जरूरत होगी। आपने 1 गिलास पानी लेना है और उसको उबाल लेना है। जैसे ही पानी उबल जाए आपने आग को बंद कर देना है। फिर इस पानी में 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी और अदरक का भी 1 छोटा टुकड़ा शामिल कर देना है। नीम गर्म होने का इंतजार करना है। जैसे ही ये पानी नीम गर्म हो जाए आपने इसको इस्तेमाल कर लेना है। इंशाल्लाह इस रेमेडी के इस्तेमाल से अगर आप मौसम चेंज होते साथ ही इस रेमेडी को इस्तेमाल करने लगते हैं तो आपको कोई मौसमी बीमारी होगी ही नहीं। लेकिन अगर आपको कोई मौसमी बीमारी हो चुकी है उसके लिए भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करते हैं तो बहुत जल्द रिलीफ मिलेगी। 5वां नुस्खा जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं ये बहुत ही ज्यादा ताकतवर नुस्खा है। अगर आपको नज़ला हो गया है, जुकाम हो गया है, खांसी हो गई है, गले में इन्फेक्शन हो गई है, सीने पे बलगम जम गई है, यानी जितनी भी मौसमी बीमारियां हैं उन तमाम के लिए ये जबरदस्त और ताकतवर 3 नुस्खों में शामिल होता है। आपने क्या करना है, आपने 100 ग्राम शहद लेना है। 100 ग्राम शहद में आपने 50 ग्राम मलट्ठी को लेकर पाउडर बनाकर शामिल कर लेना है और अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। आपका नुस्खा तैयार है। ये सिर्फ 2 चीजों पर मुश्तमिल नुस्खा है। इसमें हमने शहद का इस्तेमाल किया है और इसमें हमने दूसरी जो चीज इस्तेमाल की है मलट्ठी इस्तेमाल की है। लेकिन ये दोनों ही चीजें मौसमी बीमारियों के लिए बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव हैं। इस रेमेडी की 1 चाय की चम्मच आपने नाश्ते में इस्तेमाल करनी है और 1 चाय की चम्मच आपने रात को सोने से 2 घंटे पहले इस्तेमाल करनी है। इस नुस्खे का इस्तेमाल आपके गले को साफ करता है, सीने पर जमी हुई बलगम को पिघलाकर आपके जिस्म से निकालने में मदद करता है। नज़ला, जुकाम और फ्लू इंशाल्लाह बेहतरीन तौर पर खत्म हो जाएंगे। आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं इनमें से पहले कौन सा नुस्खा आपने इस्तेमाल किया है या कौन सा नुस्खा आप इस्तेमाल करने जा रहे हैं। कमेंट करके जरूर बताइएगा। नज़ला, जुकाम, फ्लू और दूसरी मौसमी इन्फेक्शंस को आमतौर पर बहुत मामूली समझा जाता है और असल में ये मामूली हैं भी। ये जानलेवा हरगिज नहीं, लेकिन इन इन्फेक्शंस के हो जाने के बाद आपको जो तकलीफ का सामना करना पड़ता है वो बहुत ज्यादा परेशानकुन हो सकती है। और खासकर अगर आप ऐसी जॉब करते हैं या ऐसे काम करते हैं जिसमें आपको पूरी फोकस की जरूरत होती है और आप छुट्टी नहीं ले सकते, उन कामों को करने के दौरान अगर ये इन्फेक्शंस आपको हो जाएं तो आपको बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इससे पहले कि आपको कोई मौसमी इन्फेक्शन हो जाए बेहतर है कि आप एहतियात करें। ऊपर जितनी मैंने आपको रेमेडीज बताई हैं, नुस्खा जात बताए हैं, वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव रहते हैं। अगर आप बचना चाहते हैं किसी मौसमी इन्फेक्शन से या अगर आप चाहते हैं आपको कोई मौसमी इन्फेक्शन हो ही ना, तो इनमें से कोई भी नुस्खा जैसे ही मौसम चेंज होने लगे आप इस्तेमाल करना शुरू कर दें। किसी भी नुस्खे का किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं। हाँ, अलबत्ता फवाइद जरूर हैं। ना सिर्फ आपको मौसमी इन्फेक्शन से बचाते हैं बल्कि जितने भी मैंने आपको नुस्खा जार बताए हैं उसके और भी फवाइद हैं। सर्दियों के हवाले से एक बहुत ही खास और स्पेशल यखनी आपको सिखाने जा रहा हूं कुछ ही दिनों में। इस यखनी का अगर आप सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं तो सर्दियों में आने वाले जितने भी आपके हेल्थ, ब्यूटी और फिटनेस से रिलेटेड मसाइल होते हैं उन तमाम का हल सिर्फ इस यखनी के इस्तेमाल से आपको मिल जाएगा। अगर सर्दियों में इस यखनी का इस्तेमाल करते रहते हैं तो हर किस्म का वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपसे दूर रहेगा, आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी। सर्दियों के मौसम में अक्सर लोगों को कमजोरी महसूस होती है, उनको ऐसा लगता है उनके जिस्म में जान नहीं, लेकिन अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो बेहतरीन ताकत और तवानाई महसूस करेंगे। कमजोरी सर्दियों के मौसम में आपके पास नहीं आएगी। सर्दियों के मौसम में आने वाली जो मौसमी बीमारियां हैं, खासकर नज़ला, जुकाम और दीगर इस किस्म की जो इन्फेक्शंस हैं वो आपसे दूर रहेंगी। हर उम्र के अफराद इसको इस्तेमाल करके भरपूर फायदा उठा सकते हैं, फिर चाहे वो बच्चे हों, बड़े हों या बूढ़े। इसके और भी बेशुमार फवायद हैं। उस वीडियो में मुकम्मल फवायद भी बताऊंगा और लाइव आपको बनाकर भी दिखाऊंगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें। कुछ पूछना चाह रहे हैं या कुछ सजेशन देना चाह रहे हैं तो कमेंट करके अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। अगर अभी तक हकीम अली हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाद में जो
बेल का यानी घंटी का निशाना है उसको लाजमी क्लिक कर दिया करें। अगर उसको क्लिक नहीं करेंगे तो नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगी। इजाजत चाहते हैं।